वेलकम टू सुदन सीएनजी। होंडा एमएस है 2012 की। इसमें सीएनजी लगा था, किन्होंने लगाया था। इसका गाड़ी में बहुत झटका आ रहा है और पिकअप वगैरह लैगिंग हो रहा है। इसका हमने पूरा चेक किया। इसका टोटल बॉडी जाम है, हाथ हटाओ। इसका पूरा टोटल बॉडी क्लीन करेंगे, देख सकते हैं। और इसका हम अभी सीके भी मारेंगे पूरा, ये स्लोइंग करके वगैरह। और ये गाड़ी में जो झटके वगैरह आ रहे हैं ये सॉल्व हो जाएंगे। और इसमें ना वायरिंग पूरा इसमें चिपका हुआ था, हमने पूरा वायरिंग अभी स्लोइंग करके ले लिया है। आप देख सकते हैं इसका इम्पल्स का पूरा एकदम वायर साइड से जाएगा जैसे वायरिंग जाता है। और दूसरी चीज़, इसका ट्रायल मारेंगे, फिर आपको बताएंगे गाड़ी कैसा चल रहा है। कस्टमर का रिव्यू भी लेंगे, कस्टमर बताएगा कि गाड़ी अभी कैसा हुआ है मेरा, आपको कस्टमर बताएंगे। और आप हमारे को देख सकते हैं, कोई भी गाड़ी हो आप हमारे पास लेके आओ, मैं आपको सॉल्व करके दूंगा। और ऐसा नहीं है मैं खाली बोलता हूँ, मैं चैलेंज के साथ करके भी देता हूँ। और मेरे को आप लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें। कोई भी गाड़ी हो आप मेरे पास लेके मैं आपको सॉल्व करके दूंगा। थैंक यू सो मच। देख सकते हैं पूरा टोटल बॉडी हमने निकाल दिया और इसका पूरा वायरिंग हमने साइड से लिया। आप देख सकते हैं पूरा एकदम स्लूइंग करके, ये पूरा एकदम डटिंग पाइप का स्लूइंग किया, वायरिंग एकदम साइड से आया। और ये पूरा वायरिंग स्लूइंग करके आया, देख सकते हैं। इधर अभी इसका टाई ऐसा लग जाएगा, सेट हो जाएगा। देख सकते हैं पूरा एकदम प्रॉपर हो गया। अभी देख सकते हैं कितना जाम है, इसका पूरा एकदम भरा हुआ है, तो पूरा क्लीन होगा। होंडा एमएस देख सकते हैं, इसमें चेक लाइट आ रहा है। इसका अभी हम पूरा चेक करेंगे स्कैन करके। और गाड़ी का पूरा फिट हो चुका है, उसके बाद बताएंगे कि गाड़ी कैसे चल रहा है। आरपीएम वगैरह भी बराबर है। अभी गाड़ी हमने पेट्रोल पे रखा है, पेट्रोल पे पूरा स्कैन करेंगे गाड़ी। फिर आपको बताएंगे कि गाड़ी का काम कैसा हुआ है। अभी हमने इसका टोटल बॉडी वगैरह पूरा क्लीन कर चुके हैं, देख सकते हैं पूरा एकदम सेट हो चुका है। एडवांसर इधर हमने रखा है। अभी सेट करने के बाद ये इमरजेंसी प्लग है। भाई आपको इमरजेंसी प्लग मैं बता देता हूँ, ये कभी आपका पानी लग के ख़राब हो गया, कुछ हो गया ना, तो अब ये वायर निकाल के आप डायरेक्ट इसमें डाल देना, ये ओरिजिनल कनेक्शन हो जाएगा जैसे आपका पहले था। क्योंकि हम लोग बाईपास देखते हैं ना, इससे क्या ये एडवांस होता है गाड़ी। सीएनजी में पिकअप वगैरह मोशन आए तो आपका कभी पानी नहीं मारना इंजन में। हमने पानी मारा, ये ख़राब हो गया, तो आपको ये बाईपास करने के लिए इमरजेंसी प्लग लगाया है हमने। ये देखो इधर है, ये हम पूरा चेक करके बताएंगे कैसे काम हो रहा है। यही है ना? हाँ जी, ये देख सकते हैं गाड़ी अभी एकदम ओके हो गया। अभी इसका सीकेबी का भी सेटिंग किया, भाई रेस दे, देख सकते हैं एकदम परफेक्ट है। अभी ये इंजेक्टर भी ऐसे अटका था, ये इंजेक्टर का भी पट्टी मार दी है। अभी इंजेक्टर वगैरह भी हिल नहीं रहा। अभी एक कस्टमर से बात करेंगे, कस्टमर बताएंगे हमने गाड़ी में काम प्रॉब्लम क्या था और हमने क्या क्या काम किया। कि गाड़ी में पूरा झटका आ रहा था, और दूसरा ये पूरा इसका वायरिंग है ना साइलेंसर पे चिपका हुआ था। तो ये ओनर है। सर आप मेरे को बताओ गाड़ी में आपका फॉल्ट क्या था? जब गाड़ी पिकअप दे रहे ना तो वो टाइम पूरा गाड़ी पूरा एकदम टोटली बंद हो रहा था। बंद हो रहा था? हाँ, पूरा झटके मार रही थी गाड़ी। झटका देके गाड़ी पूरा बंद हो रहा था। और आपने एक हफ्ते पहले कुछ काम भी करवाया था ना? हाँ। क्या काम करवाए थे? जो प्लग वगैरह भी नया डाला था। हाँ जी। हाँ, तो उससे भी कुछ फर्क नहीं गिरा, लेकिन कुछ भी फर्क नहीं। और आप गाड़ी मेरे हिसाब से आपको 9:30 बजे के आसपास मेरे पास आए, मैंने पूरा गाड़ी का फाइंड आउट चेक किया। चेक करने के बाद मालूम पड़ा इसका वायरिंग का प्रॉब्लम है, दूसरा इसमें सीके भी नहीं था, और टोटल बॉडी पूरी जाम थी, बराबर? यही हमने आपको 3 काम बताए। मिट्टी पूरा जमा हो गया था। तो अब गाड़ी में चेक लाइट आ रहा था, चेक लाइट भी पूरा हमने हटा दिया, क्रैंक ऑफ सेंसर का ही दिखा रहा था, बराबर? मैंने आपको दिखाया अभी। और अब हमने काम किया है, गाड़ी अभी एकदम रेडी है। सर अभी हमने आपकी गाड़ी का काम किया है, काम कैसा है? एक नंबर का काम में आपको कुछ दिक्कत आया? नहीं, कुछ भी जो काम बोला था वो एकदम प्रॉपर वायरिंग टू वायरिंग काम किया। आपने देखा रहेगा मेरे पास एक और एमएस लगी थी। हाँ। उस गाड़ी का सर ने ट्रायल मारा। सर गाड़ी का पिकअप कैसा है? गाड़ी में कुछ आपको लगा? कुछ भी नहीं लगा ना? गाड़ी पिकअप वगैरह में कुछ डाउट नहीं। अब ये गाड़ी का अपन ट्रायल मारेंगे जो आपकी गाड़ी में प्रॉब्लम आ रहा है, ये गाड़ी भी हम सॉल्व करेंगे। आप देख सकते हैं इसका इंजेक्टर भी बराबर नहीं था, कि हमने इंजेक्टर भी लगाया, आप देख सकते हो एकदम फिट किया। और पूरा वायरिंग टू वायरिंग काम किया। आप हमारे पूरी वीडियो में देखना और आप हमारे साथ जुड़े रहें। आगे सर ट्रायल मारेंगे और बताएंगे कि गाड़ी कैसा है, उसके बाद सर का रिव्यू लेंगे कि गाड़ी में काम और पिकअप और एवरेज में कैसा है। थैंक यू।
गाइस आप ये देख सकते हैं, अब ये गाड़ी पूरा पिकअप वगैरह आ चुका है। गाड़ी में पिकअप वगैरह जरा भी लैगिंग नहीं हो रहा। सर लैगिंग वगैरह हो रहा है कुछ? कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। गाड़ी कैसा चल रहा है आपका? एकदम स्मूथ, मक्खन एकदम प्रॉपर। कुछ दिक्कत ही नहीं अभी। आप मुझे ये बताइए कि आपने किधर किधर गाड़ी दिखाया है और क्या क्या काम करा है? मैंने सुबह विक्रोली में मेरे वाइफ को छोड़ने जा रहा था। हाँ जी। तो उसके बाद जो गाड़ी बन गिरा उधर से मैंने विक्रोली में अपना मैकेनिक को बताया। हाँ। फिर वो तो बोला प्लग वगैरह चेंज कर दो, बोला ठीक है चलो। फिर उसके बाद बोल रहे गेज खराब है आपका पेट्रोल का, पेट्रोल डाल दो। हाँ जी। 5 लीटर पेट्रोल डालने के बावजूद भी वापस बोल रहे हैं कि गेज खराब है। हाँ जी। गेज के वजह से आपको झटका वगैरह दे रहा है गाड़ी। हाँ जी। बोला ठीक है चलो। और बोलता है वापस ये अपना जो टोटल बॉडी वगैरह है, हाँ। वो भी चेंज करना पड़ेगा आपको, पूरा मिट्टी जमा है वगैरह। हाँ जी। तो उसके बाद आपके पास आ गया। फिर भाई आपको ने, मेरा किसी ने बताया? मेरे भाई ने। अच्छा। उसका भी गाड़ी आया था आपके पीट पास। गाड़ी है, सॉल्व किया। हाँ। सर का भी हमने दिया। हाँ वही जो किया था आपने, उसने मेरे को आपका रेफरेंस दे दिया। फिर उसके बाद आ गए। मैं खुद 9:30 बजे कुछ पहुंच गया था इधर। आपको तो मैं सर आपके लिए रुक गया क्योंकि हाँ, हम भी जा रहे थे, मगर आपके लिए रुक गया। सर आप मुझे एक बात बताए, जो भी आपका मैंने काम किया, हाँ, गाड़ी सॉल्व हो गया? पूरा सॉल्व। और जो गाड़ी बंद हो रही थी, आप बंद कैसे हो रही थी आपकी गाड़ी? आप जरा मेरे व्यूवर्स को बताइए। बंद मतलब पूरा एक अपना फर्स्ट गियर डालेंगे ना, हाँ। तो पूरा एक झटके में आगे पूरा बंद हो रहा था गाड़ी। अच्छा। और अभी आपने सेकंड पे उठाया गाड़ी? थर्ड पे भी उठ रहा है गाड़ी। आपको ऐसा लगा कि हमने कुछ भी काम में छोड़ा है या नहीं कुछ? नहीं, कुछ भी नहीं। एकदम पूरा टोटली एकदम काम, एकदम वर्किंग पूरा गाड़ी हो रहा है मेरा भी। और सर आप मेरे बारे में बोलना क्या चाहेंगे? मैंने काम कैसा किया और आपको हमारा एक्सपीरियंस कैसा लगा? नहीं भाई का एक्सपीरियंस बोलेंगे तो बहुत है भाई। जो भी मतलब जिसको भी गाड़ी करना रहेगा ना, तो एक बार विजिट दे दे भाई के इधर। लेकिन काम सही है लेकिन आपका। अभी आप देखिए सेकंड में भी आपने टर्न मारा, वही तो बोल रहा हूं। नहीं हुआ, कुछ भी जर्किंग नहीं हो रहा है, झटका भी नहीं दे रही गाड़ी। और 60,000 इनकी गाड़ी चल चुकी है किलोमीटर। हाँ, बराबर। और जो आपको सीएनजी में प्रॉब्लम आ रहा था, हाँ, पूरा जड़ से खत्म हो गया। पूरा खत्म हो गया। अभी हमने 3-4 किलोमीटर राउंड मारा। एक बार भी आपकी गाड़ी बंद पड़ी? नहीं। एक बार भी आपकी गाड़ी झटका लिया? नहीं। और कुछ भी नहीं। जब आप हमारे पास आए, आप आए कहाँ से हो पहले ये बताइए? विक्रोली से। हाँ। सर आपका जो काम सोचा था आपने प्रॉपर करके दिया? प्रॉपर, उसके भी बेहतरीन हो गए। जो मैंने सोचा था, खाली गाड़ी अभी रात तो हो गए। हाँ जी। 9:30 बजे तो दुकान पे पहुंच गया था हम लोग। हाँ जी। बोला अभी क्या गाड़ी कैसा तो एक बार चालू करके एक बार घर पे लेके जाएंगे। लेकिन उससे भी जो मैंने सोचा था ना, हाँ जी, उससे भी बेटर हो गया अभी। और आपका ये जेन्युइन रिव्यू है ना सर? यस। आपका ऐसा तो नहीं है ना सर? नहीं, कुछ भी नहीं। आप जितने परेशान थे आप खुश हो गए हो? खुश हो गए सर। कोई भी गाड़ी हो, हम ऐसा ही काम करते हैं। हम ये नहीं चाहेंगे आपकी गाड़ी में जेन्युइनली पेट्रोल में प्रॉब्लम होता तो पिकअप दबता। मैं आपको ये चीज बोलूंगा, ऐसा नहीं बोलूंगा कि आपकी गाड़ी पेट्रोल पे प्रॉब्लम है और सीएनजी पे आप गाड़ी उठ जाएगा। नहीं, पेट्रोल पे आपकी गाड़ी एकदम स्मूथ थी। हमने अपना काम किया, उस ऑटोमेटिकली आपकी गाड़ी पिकअप में पिकअप ले रही है अभी। जो आपने प्लग का काम किया वो तो चलो वाजिब है, कराना बनता है, मगर जो आपको एक्स्ट्रा काम बोला उसकी जरूरत ही नहीं पड़ी आपको। पड़ी आपको जरूरत? नहीं। इनकी टोटल बॉडी जाम थी, बराबर? हाँ, टोटल बॉडी पूरी जाम। दूसरी चीज, इनकी वायरिंग चिपकी हुई थी। कॉइल में जो वायर लगती है इम्पल्स की, वो पूरी साइलेंसर पे चिपकी हुई थी। बराबर? पूरी वायर जल गई थी। अब यही काम हम देख के करते, और हमने सर आपका पूरा वायरिंग कैसे घुमाया, पूरा वायर टू वायर। बराबर ना सर? यस। और हमने स्लू वगैरह एकदम प्रॉपर करते जिससे कि वायरिंग वगैरह ब्रेक ना हो, हार्ड ना हो। और अब सर चला रहे हैं, सर एकदम हैप्पी हो चुके हैं। बराबर ना सर? एकदम। बहुत थैंक यू सर। ऐसा ही हम लोग काम करते हैं। नहीं, बेहतरीन काम है आपका। हाँ जी। काम में तो कुछ भी टेंशन ही नहीं है।
काम में अभी एकदम परफेक्ट ना, परफेक्ट, जो आपने अपना सोचा था वो एकदम आपको 100% मिला। हाँ। हमने भी अपना 100% किया, 100% दे दिए। क्योंकि क्या है, ऐसा नहीं है कि कोई भी गाड़ी हो, कस्टमर परेशान हो तो उसमें क्या, कस्टमर को भी मजा नहीं आता गाड़ी चलाने के लिए, कस्टमर भी हैप्पी होता है। और हमारे पास एक MS आई हुई थी, हम उसका काम कर रहे थे, तो सर को मैंने बोला इसमें एडवांसर डालना पड़ेगा, इसका एडवांसर ऑलरेडी किसी ने पहले डाला था, कैंसिल किया। और ये गाड़ी में जो इनकी गाड़ी अमेज है, इसमें सादा किट मारा था किसी ने, बराबर ना सर? आपको मैंने पूरा दिखाया। यस यस। वो कस्टमर ने गाड़ी में अब सादा लगाया या किसी ने उसको बनाया, वो हम नहीं जानते, मगर उस वजह से गाड़ी में प्रॉब्लम बहुत बढ़ गया था। तो उन्होंने सादा किट उतार के फिर सर ने गाड़ी लिया, तो तभी से परेशानी थे। गाड़ी इनका सॉल्व नहीं हो रहा था जैसे इन्होंने मेरे को बताया, तो इसका हमने काम किया। और इनका इंजेक्टर भी आपको बताया ना सर, कैसे पूरा लटका हुआ था, आड़ा था। अभी हमने वो इंजेक्टर भी एकदम प्रॉपर फिट किया, फिटिंग हो गया। सर उसको कितना टाइम लगा लगाने के लिए? 5 मिनट लगा रहेगा। एक होल मार के एक बोल्ट डालना था। हाँ। अब यही लोग नहीं काम करते होते हैं। हमने आपको बोला वो सर भी सही हो गया, हमने देखा ना, अभी हमने भी वो चीज लगा, आपका देखा ना मैनिफोल्ड कट गया। हाँ ये हमने अभी दूसरी गाड़ी में एकदम प्रॉपर लगाया था, आज उसको 3 से 5 साल हो चुकी है। वो हिला है आपके सामने, आपने देखा, उसका काम भी देखा ना आपने, हम कैसा काम करते हैं। आपकी वायरिंग चलो आपने जिधर भी करा है, सबका एक अपना अपना ओपिनियन होता है। जो भी हमने काम किया, काम में आपको कुछ भी डाउट नहीं है। हम ऐसा ही काम करते हैं। आप मुझे लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें एंड मुझे छोटे भाई समझ के मुझे सपोर्ट करें। थैंक यू सो मच।